आप सभी को गोकर्ण तीर्थ की ओर से ओम नमो नारायण। विश्व पर्यावरण दिवस जो 8 जून को बड़े धूमधाम से मनाया जा रहा है यूफोरिया मिक्स के माध्यम से और मानसरोवर पर्व से प्रारंभ होके और ये सुबह का टाइम रहेगा लगभग 6 बजे से 6:30 बजे। जो बच्चे उसमें साइकिलिंग चलाएंगे और शाम को सुपवा यूनिवर्सिटी के अंदर। तो आप शहरवासी अधिक से अधिक संख्या में पहुंचे और भाग लें। ओम नमो नारायण। भारत माता की जय।